हेलो मिस्टर रवि जी, आपके बेस्ट फ्रेंड का कॉल आ रहा है, कृपया फ़ोन उठा लीजिए ना। मिस्टर रवि साहब प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए हैं रवि जी। अगर आपके पास 1 मिनट का समय हो तो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। मिस्टर रवि बाबू प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपका फ़ोन बहुत ही देर से बज रहा है रवि जी, प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए।